मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। यू कैन यूज़ दिस सेंटेंस इन टू वेज। नंबर फर्स्ट, आई एम थैंकफुल टू यू। नंबर सेकंड, आई एम प्रेशियस टू यू। फिकर ना करो। यू कैन से दिस सेंटेंस इन टू वेज। नंबर फर्स्ट, डोंट वरी। नंबर सेकंड, डोंट बी पैनिक। मैं थका हुआ हूँ। You can say this sentence in two ways. Number first, I am tired. Number second, I am worn out. तुम अपने वालिद जैसे दिखते हो. You can say this sentence in two ways. Number first, you resemble your father. Number second, you look like your father. मैं अच्छी तरह जानता हूँ. You can say this sentence in two ways. Number first, I know very well. Number second, I see very well. Bahane mat banao. You can say this sentence in two ways. Number first, don't make excuses. Number second, don't make justification. Mujhe neend aa rahi hai. You can say this sentence in two ways. Number first, I am feeling sleepy. Number second, I observe a nap. गाली गलौज का इस्तेमाल ना करें. You can say this sentence in two ways. Number first, don't use abusive language. Number second, don't use offensive language. कल मिलते हैं. You can say this sentence in two ways. Number first, see you tomorrow. Number second, we'll meet next day. वो गुम हो गया है. You can say this sentence in two ways. Number first, he is lost. Number second, he is on the wrong track. Zarur koi baat hai. You can say this sentence in two ways. Number first, it's definitely something. Number second, it's certainly something. Kya ho raha hai? You can say this sentence in two ways. Number first, what's going on? Number second, What's happening? इसे दिल पे मत लो. You can say this sentence in two ways. Number first, don't take it to heart. Number second, don't assume it to heart. हमें चिड़चिड़ा नहीं होना चाहिए. You can say this sentence in two ways. Number first, we shouldn't be fussy. Number second, we shouldn't be offensive. क्या अब हम चलें? You can say this sentence in two ways. Number first, shall we leave now? Number second, shall we go now? आप जो चाहें कर सकते हैं. You can say this sentence in two ways. Number first, you can do what you want. Number second, suit yourself. वाह क्या बात है. You can say this sentence in two ways. Number first, that's great. Number second, that's mind-blowing. मुझे जाना है. You can say this sentence in two ways. Number first, I have to leave. Number second, I have to go. खामोश रहें. You can say this sentence in two ways. Number first, keep quiet. Number second, zip up your mouth. सफर के लिए दुआ है. You can say this sentence in two ways. Number first, have a safe journey. Number second, have a safe and sound journey. उसने कभी भी मेरी परवाह नहीं की. He never cared for me. थोड़ी देर इंतज़ार करो. Wait for a while. मुझे घर जाने दो. Let me go home. मुझ पर यकीन करो. इस सेंटेंस को इंग्लिश में दो तरह से आप कह सकते हैं. Believe me और Trust me. मुझे अपना ही समझो. Consider me your own. वो अजीब बातें करता है. He talks strange. किसी को बुरा मत कहो. Don't speak ill to anybody. दीवारों के भी कान होते हैं. Even walls have ears. सीधे बैठ जाओ. Sit upright. मुझे ये सब ना बताओ.
डोंट टेल मी ऑल दिस, क्या वाकई तुम सच कह रहे हो? डू यू रियली मीन इट, आपका गुस्सा जायज है, योर एंगर इज जस्टिफाइड। ये हुई ना बात, दैट्स द वे। अपना दिमाग इस्तेमाल करो, यूज योर ब्रेन। ये मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं, इट्स नॉट अ बिग डील फॉर मी। मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ, आई फील मच बेटर। मेरा ये मतलब नहीं था, आई डोंट मीन इट। तुम्हें आराम करने की ज़रूरत है, यू नीड टू टेक रेस्ट। बस पे चढ़ जाओ, गेट ऑन द बस। बस से नीचे उतर जाओ, गेट ऑफ द बस। वो बहुत पतला है, ही इज सो स्किनी। कितने शर्म की बात है, व्हाट अ शेम। गुस्सा थूक दो, स्पिट अवे द एंगर। मेरे रास्ते से हट जाओ, मूव आउट ऑफ माय वे। बड़ा चढ़ा कर मत बोलो, डोंट एग्जाजरेट। मैं कुछ देर में वापस आपको कॉल करता हूँ, आई विल कॉल यू बैक इन अ वाइल। रेलगाड़ी कुछ देर में पहुँच जाएगी, द ट्रेन विल अराइव इन अ वाइल। नतीजा कुछ देर में ऐलान किया जाएगा, द रिजल्ट विल बी अनाउंस्ड इन अ वाइल। खाना कुछ देर में तैयार हो जाएगा, द डिनर विल बी रेडी इन अ वाइल। मैं अपना काम कुछ देर में ख़त्म कर लूँगा, आई विल फिनिश माई वर्क इन अ वाइल। वो आपको कुछ देर बाद कॉल करेगी, शी विल कॉल यू बैक इन अ वाइल। हम कुछ देर में घर से निकलेंगे, वी विल लीव द हाउस इन अ वाइल। डॉक्टर आपको कुछ देर बाद देखेगा, द डॉक्टर विल सी यू इन अ वाइल। आज का लास्ट सेंटेंस है, मैं कुछ देर बाद दोपहर का खाना खाऊंगा, आई विल हैव लंच इन अ वाइल। अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, टुडे लेसन नंबर 2 इज मिसलिनियस सेंटेंसेस, मुतफरिक जुमले। वक्त के साथ चलना सीखो, लर्न टू मूव विद टाइम। ऐसा तो कोई नहीं करता, नो वन डज इट दैट वे। मुझे हल्का फुल्का याद है, आई वैग्यूली रिमेंबर इट। मैं सारी रात करवटें बदलता रहा, आई केप्ट टॉजिंग द होल नाइट। वो मुझसे अचानक टकरा गया, ही बम्प्ड इनटू मी अनएक्सपेक्टेडली। मुझे किताबें पढ़ना पसंद है, आई लव रीडिंग बुक्स। आपका हुक्म सर आंखों पे, Your wish is my command. ये मेरे लिए अहम है, This is indispensable to me.
मोबाइल चलाते हुए वक्त का पता नहीं चलता। इस सेंटेंस को आप दो तरीके से बोल सकते हैं, टाइम फ्लाइज वाइल यूजिंग मोबाइल या आई लूज ट्रैक ऑफ टाइम वाइल यूजिंग मोबाइल। इस वीडियो का लास्ट सेंटेंस है, अब ये मुझ पे छोड़ दो, नाउ लीव दिस टू मी।